For latest technology video, subscribe your class. Also press the bell icon so you never miss any update. It's free. दोस्तों, आपने वीडियो तो बहुत प्रकार की देखी होंगी, रिंगटोन भी बहुत प्रकार की देखी होंगी, लेकिन आज मैं आपको जो ट्रिक बताने जा रहा हूँ उसकी मदद से आप अपने वीडियो को ही रिंगटोन में कन्वर्ट कर सकते हैं, वीडियो की ही रिंगटोन बना सकते हैं। और ये बहुत ही आसान है। डेमो के तौर पर मैं आपको दिखा दूँ कि अगर मेरा फ़ोन बजता है तो उसमें जो है रिंगटोन की जगह जो है वो वीडियो आएगी, आप देख सकते हैं। तो आप इसे कैसे कर सकते हैं, मैं आज आपको यही बताने जा रहा हूं। तो आप इस वीडियो को पूरा देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त सूरज। स्वागत करता हूं आपका आपकी क्लास योर क्लास में। दोस्तों, इसके लिए आपको एक ऐप की ज़रूरत पड़ेगी। आप जैसे ही इस ऐप को डाउनलोड करके ओपन करेंगे तो आपके पास कुछ सेटिंग्स परमिशन मांगेगा, आपको उन परमिशंस को इनेबल कर देना है। उसके बाद आपको ऐसा इंटरफेस मिलेगा जहां पर आप अपने मनपसंद गाने या उनको सर्च मार सकते हैं। किसी बॉलीवुड चैनल को आप जाकर अपनी वीडियो रिंगटोन बना सकते हैं। जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि ये बॉलीवुड हिट्स नाम का एक चैनल है जो कि इस पर है। तो यहाँ पर मैं जो है आपको अगर दिखा देता हूँ कि मैं इनका साउंड पहले बंद कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप जो है किसी भी वीडियो को वीडियो रिंगटोन सेट कर सकते हैं, चाहे वो कोई वीडियो ट्रेलर हो। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बहुत सारे गाने मिल जाएंगे। इसके अलावा आप चाहे तो आपके पास यहाँ पर 3 ऑप्शन मैं आपको दिखाता हूँ जो कि आपके काम के हैं। सबसे पहला जो ऑप्शन है वो आपके पास है यहाँ पर, जो कि है चैनल सेट का। अब दोस्तों, ये ऑप्शन क्या होता है, अगर आप किसी के भी नंबर पर चैनल सेट कर देते हैं तो जब भी वो व्यक्ति आपको कॉल करेगा तो आपके चैनल पर नए नए गाने, आपके रिंगटोन पर नए नए गाने वीडियो रिंगटोन बजेगी। अगर आप यहाँ पर ये जो नीचे सेट वीडियो का ऑप्शन है, अगर आप इस पर क्लिक कर देते हैं तो आपसे पूछेगा कि आपको किसके नंबर पर सेट करना है। तो जब उस नंबर से कॉल आएगी तो ये वीडियो आपकी चलेगी रिंगटोन में। और आप चाहे तो इस वीडियो को अपनी गैलरी में भी डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ डाउनलोड के ऑप्शन से। अब मैं आपको इस वीडियो को सेट करके दिखा देता हूँ। तो आपको यहाँ पर करना है सेट वीडियो पर क्लिक। सेट वीडियो पर क्लिक करने के बाद आपके पास जो है यहाँ पे आपके नंबर आपको शो करेगा, और नंबर शो करेगा तो यहाँ पे उनके आगे सेट लिखा होगा। और आप यहाँ पर जिसके भी नाम के आगे सेट कर देंगे तो उस टाइम पर क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर आपके वीडियो रिंगटोन बजेगी। तो ये ऐप इस तरीके से काम करता है। आप सब हमेशा यही कमेंट करते रहते हैं कि ऐप नहीं मिला, ये नहीं हुआ, तो आप वीडियो पूरी नहीं देखते हैं। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आपको ये ऐप मिलेगा कहाँ से। अगर आप सोच रहे हैं कि ये आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। गूगल प्ले स्टोर ने इस ऐप को हटा दिया है। तो इसके लिए आपको जाना होगा अपने ब्राउज़र में जाने के बाद दोस्तों आपको सर्च मारना होगा विंग वीडियो रिंगटोन। मैं आपको दिखा देता हूं कि आपको इसको किस तरीके से करना है। आपको यहां पर जाना होगा अपने ब्राउज़र में और सर्च मारना होगा विंग वीडियो रिंगटोन्स डाउनलोड ऐप। आप जैसे सर्च मारेंगे तो आपके पास ये पहला ही ऑप्शन आएगा। आप वेबसाइट देख लीजिए apkpure.com, और आपको इस वेबसाइट पर क्लिक करना है। जैसे आप इस वेबसाइट पर क्लिक करेंगे तो आपके पास ये ऑप्शन आ जाएगा। आपको यहाँ पे डाउनलोड एपीके पर क्लिक करना है। जैसे आप डाउनलोड एपीके पर क्लिक करेंगे तो आपका ये जो ऐप है वो डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। तो आप यहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये काम करता है। सो आई होप दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कर दीजिए, और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और कोई अगर बात है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं। सो दोस्तों, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।